खालिस ऑयल में और एक 2 नंबर ऑयल में कैसे पहचान की जा सकती है, थोड़ा सा कुछ बताइए। जी, अभी ऑयल में खास करके जो जितनी भी बड़ी कंपनियां उन्होंने ऊपर कोड लगाए हुए हैं, वो मोबाइल से एसएमएस करें तो उसको पता लगता है ओरिजिनल है, वो 2 नंबर नहीं बन सकता। स्कैन किया जाता है। और उसके अलावा जो होता है, अब मेरा मशवरा तो यही है, किसी बड़ी दुकान से लें तो वो नहीं करेगा। मैकेनिक वगैरह से लेंगे तो वो 400 वाला ऑयल आपको 700 में 800 में दे देगा। और हम जो प्रॉपर काम करते हैं उनसे आपको जो 680 रुपये की रिटेल है वो भी 600 रुपये में मिलेगी, क्योंकि वो 10-20 रुपये उसके लिए काफ़ी होते हैं।